क्या होगा अगर चलती ट्रेन का ड्राइवर सो जाए? वैसे तो किसी भी ट्रेन में दो ड्राइवर तैनात होते हैं, एक मेन लोको पायलट होता है और दूसरा असिस्टेंट ड्राइवर। ऐसे में इसकी बेहद कम संभावना है कि एक साथ दोनों ही ड्राइवर सो जाए या फिर बेहोश हो जाए। लेकिन अगर ऐसी संभावना बन भी जाए तो इस स्थिति से निपटने के लिए इंडियन रेलवे ने ट्रेन के हर इंजन में विजिलेंस कंट्रोल सिस्टम इंस्टॉल कर रखा है। यह सिस्टम लगातार ड्राइवर की एक्टिविटी को नोटिस करता रहता है। यदि ट्रेन का लोको पायलट 1 मिनट तक कोई एक्टिविटी नहीं करता, जैसे कि ना ही स्पीड को बढ़ाता या घटाता है, ना ही ब्रेक लगाता है या हॉर्न बजाता है, तो 72 सेकंड के अंदर एक विजुअल इंडिकेशन आएगा और ड्राइवर को एक बटन दबाकर यह साबित करना होता है कि वो अपनी ड्यूटी पर तैनात है। ड्राइवर के द्वारा बटन दबाते ही वार्निंग लाइट बंद हो जाती है और यह प्रक्रिया लगातार चलती रहती है। इन केस यदि ड्राइवर किसी भी कारण से उस बटन को नहीं दबा पाता तो 60 सेकंड में ट्रेन में ऑटोमेटिक ब्रेक लगने शुरू हो जाएंगे और 1 किलोमीटर के अंदर ट्रेन रुक जाएगी। इस तरह से किसी बड़ी दुर्घटना को होने से रोका जा सकता है। वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिएगा।